पुराने जमाने में गोवा के एक ईसाई इलाकों में ताबूत ऐसे बनाए जाते थे जिनमें ऊपर छेद होता था ताकि तांबे की नली लगी रहे और उससे जुड़ी एक घंटी, ताकि अगर गलती से कोई जिंदा दफनाया गया हो तो वो सांस ले सके और घंटी बजाकर मदद मांग सके। कब्रिस्तान का देखभाल करने वाला एंथनी अक्सर बच्चों की शरारत या हवा की वजह से घंटी बजती सुन लेता था, लेकिन उस रात घंटी के साथ साथ एक आवाज भी आई। उसने पूछा, तुम मरियन डिसूजा हो? हाँ, नीचे से डरी हुई आवाज ने कहा। तुम्हारा जन्म 14 मार्च 1869 को हुआ था? हाँ बिल्कुल, लेकिन इस कब्र के पत्थर पर लिखा है तुम 21 मई को मर चुकी हो। नहीं, मैं जिंदा हूँ, गलती हुई है, मुझे बाहर निकालो। एंथनी ने ठंडी सांस छोड़ी और बोला, सॉरी मैडम, लेकिन आज तो अक्टूबर है। जो भी हो तुम नीचे, तुम जिंदा नहीं हो।